नमस्कार साथियों, आज अपन बात करेंगे घोड़े में सर्दी खांसी के बारे में। जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं, घोड़े को ब्रोंकाइटिस है और ये मेयर है, प्रेग्नेंट भी है। तो इसको अपने सेफलोसफोरिन ग्रुप का एंटीबायोटिक दिया है 3 दिन, 1 दिन आईवी और 2 दिन इंट्रामास्कुलर, और साथ में अपने इसको नेसिड भी दिया है, नॉन स्टीरॉयड एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग। वो तीनों दिन दिया है इसको। स्टीरॉयड अपने इसको दे नहीं सकते क्योंकि ये प्रेग्नेंट है। तो इसने साथ में अपने इसको होम्योपैथिक दवा ब्रोंकोवेट जो 30-30 बूंदा 3 टाइम दिया है, और साथ में आयुर्वेदिक मेडिसिन जो आ रही है लेक्चुरी कैट कप, वो 30 ग्राम ओडी दिन में 1 बार और कपूर की टिक्की में मिला के दी है इसको। तो 3 दिन बाद इसको अब चेक कर रहे हैं, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आया है। अगर काफ़ी टाइम से ब्रोंकाइटिस है तो इसको अपने लंबा ट्रीटमेंट भी दे सकते हैं, और साथ में इसको होम्योपैथिक और आयुर्वेदा दवा भी साथ में दें, क्योंकि ये ब्रोंको डायलेटर का काम करती है। अगर सांस लेने में दिक्कत है तब ब्रोंको डायलेटर मेडिसिन भी देना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।